नीट पैक, फुकरा इंसान और तभी इन सबकी वीडियो देखकर तुम्हें भी लगता होगा कि मैं ऐसा एडिटिंग कर सकता हूँ, लेकिन तुम जब एडिट करते हो तो कुछ ऐसा निकल जाता है। रीजन है साउंड इफेक्ट। तो भाई ये सारा साउंड इफेक्ट बड़े क्रिएटर लोग यूज करते हैं तो उनका वीडियो वायरल चला जाता है हाईएस्ट क्वालिटी में। अगर तुमको भी ये सारा साउंड इफेक्ट चाहिए तो कमेंट कर लिख दो, कमेंट में साउंड इफेक्ट, ये सारा साउंड इफेक्ट तुम्हारे डीएम में मैं ट्रांसफर कर दूंगा।